हेलो गाइस, वेलकम बैक टू पीसी वाले यूट्यूब चैनल एंड टेक्नीशियन से आयुष को तो तुम सभी जानते होंगे, है ना। अपने फेमस यूट्यूबर है, इंडिया में बहुत अच्छे पीसी बिल्ड्स की वीडियोस डालते हैं, पीसी रिलेटेड हार्डवेयर कंटेंट जो भी है ये अपलोड करते हैं। एंड टेक्नीशियन को कौन नहीं जानता, बहुत बढ़िया आदमी है। लेकिन मैं तुम लोगों को आज मिलाना चाहता हूँ उनके जुड़वा भाई से, जिसका कि नाम है पीयूष। टेक्नीशियन वाले भाई का नाम है आयुष, इसका नाम है पीयूष। एंड आयुष का चैनल है टेक्नीशियन एंड पीयूष का चैनल है टेक्नीशियन। तो क्योंकि ये आयुष के जुड़वा भाई हैं तो ये तुमको बताएंगे कि कैसे तुमको पीसी बिल्ड करना चाहिए, ठीक है, एक सार्केस्टिक वे में। तो प्लीज अगर हेडफोन नहीं लगाएं तो पहली बात तो लगा लो, और अगर तुम अंडर एज हो तो प्लीज वीडियो मत देखो आगे। एंड कमेंट सेक्शन में अपना फेवरेट पार्ट बताना ना भूलें कि जो तुम्हें इस क्रिंज वीडियो का जो है वो सबसे फेवरेट पार्ट कौन सा लगा, वो जो है वो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और शेयर करें सबके साथ, ताकि सबको पता चले कि पीसी बिल्ड एक्चुअली में कैसे किया जाता है। एंड एंजॉय। हाँ भाई, किसकी और बताओ गाइस, कैसे हो आप लोग। एंड स्वागत है आपका पीसी वाले यूट्यूब चैनल पे। आई नो मैं कुलदीप नहीं हूँ और ना ही मैं आयुष हूँ। आई होप कुलदीप ने आपको मेरे बारे में बता दिया होगा मैं कौन हूँ। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम मतलब कि बेसिकली सही बता रहा हूँ, अगर आप ये वाली वीडियोस देख के जाओगे ना तो आपको पता लग जाएगा कि पीसी बनाया कैसे जाता है। एंड लिटरली आपकी माँ की कसम, आप सीख लोगे, बिल्कुल आप पीएचडी कर लोगे इस टॉपिक के अंदर, ठीक है। तो अब हम चलते हैं सीधा अपने पीसी की तरफ, पार्ट्स की तरफ। एंड फिर मैं आपको एक एक स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि पीसी को जोड़ा मड़ोड़ा कैसे जाता है, ठीक है, मतलब कि उसकी तसल्ली से कैसे फुर्सत करी जाती है, ठीक है। तो चलते हैं अपने प्रोसीजर की तरफ एंड लेट्स गो। एंड यस, वन मोर थिंग, अगर आपको मेरी शक्ल थोड़ी डिफरेंट दिख रही है, इसका सिंपल सा रीज़न ये है कि भाई लॉकडाउन पीरियड चला हुआ है। तुम्हें पता ही है कि आपका प्रीमियम अनलॉक हो चुका है। साथ ही साथ आई हैव वन मोर थिंग, सी दिस इज माई लाल वाली हार्ड ड्राइव, सो आई एम एंजॉइंग माई डेज। यू ऑल्सो टेल कि आप क्या कर रहे हो। सो चलते सीधा प्रोसीजर की तरफ। सबसे पहले तो आपको अपने कोमल हाथों का प्रयोग करके इस छेद को खोलना है, जिसको हम टेक्निकल भाषा में बोलते हैं सॉकेट। एंड उसके बाद आपको यूज़ करना है अपना प्रोसेसर। तो यहाँ पे हम यूज़ करने वाले हैं, पता नहीं इंटेल की तरफ से कौन सा, आई डोंट नो। एंड ये फोकस नहीं हो रहा है। बेसिकली आपको देखो, अब देखते हैं, फोकस हो गया, यस। तो आपको पहले तो यार इसको साफ रखना है। साफ करने के लिए इसके पीछे के जो पिछवाड़े हैं इसको अच्छे से ऐसे करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे चेक करना है कि यार इसको लगाना कैसे है। लगाने के लिए कुछ ज़्यादा चीज़ें नहीं करनी, एक हर एंगल में लगा के रख लो। किसका मैसेज आ रहा है साल हट। तो यहाँ पे आपको हर एक एंगल से लगा के देख लेना है कि किस तरफ लग रहा है। उसके बाद सिंपली यहाँ पे पुश डाउन कर देना है, मतलब कि ऐसे तो नहीं लगेगा ऑब्वियसली, मुझे अपना सीपीयू ख़राब नहीं करना। तो यहाँ पे लग चुका है, इस छेद को बंद कर देना है। उसके बाद थोड़ा सा प्रेशर लगेगा, तो प्लीज़ मेक श्योर करना है कि आप लगा दो सही से। उसके बाद बारी आती है हमारे मेन और सबसे बढ़िया काम की, जो कि है थर्मल पेस्ट लगाना। तो यहाँ पे मैं यूज़ करने वाला हूँ, चलो ब्रांड प्रमोशन छोड़ो, यहाँ पे मैं यूज़ करने वाला हूँ, ज़्यादा ही निकल गया, ज़्यादा ही और कैसे हो गया, सॉरी यार, कम। अब हम लगाने वाले हैं अपनी टेक इंडस्ट्री का बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्शियल कूलर, जो कि इस प्रोसेसर के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। एंड इस प्रोसेसर को आप मतलब कि लिटरली कितना भी मतलब कि फुल स्पीड पे चलाओ इस वाले प्रोसेसर को, ये जो गर्मी निकालेगा ना उसको अच्छे से डिसिपेट करने के लिए ये बेस्ट चीज़ है। तो यहाँ पे मैं यूज़ करने वाला हूँ दी बेस्ट एंटेक का, जैसे कि आप देख ही सकते हैं। आई डोंट नो दी मॉडल नंबर, आई थिंक इट इज़ A40 और A30, आई डोंट नो दैट, बट स्टिल नाम से इसका कुछ काम नहीं है, बिकॉज इसका काम इतना अच्छा है। तो इस वजह से इसको हम सिंपली यहाँ पे पुट कर देंगे। हम यहाँ पे इवन माउंट भी नहीं करने वाले भाई, इतना अच्छा कूलर है ये। देखिए हमने यहाँ पे रख दिया है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से, यहाँ पे लग चुका है। अब बारी आती है यहाँ पे रैम लगाने की। तो जैसे कि आप देख ही सकते हो यहाँ पे अन्य प्रकार के छेद आपको दिख रहे हैं, बट ये वो वाले छेद नहीं है, थोड़ा प्लीज ध्यान रखना। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख ही सकते हो, अगर आप थोड़ा ध्यान से देख पाओ तो ये ब्लैक सी चीज़ दिख रही है, इसको प्लीज़ उस चीज़ से रिजेंबल मत करना। बट हाँ, फिर भी एक बार मैं यहाँ पे फोकस कर लीजिए। यस, ये 5 इंच का ज़रूर होगा, बट आई डोंट नो दी लेंथ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो जैसे कि आप देख ही सकते हो यहाँ पे है वो छेद। तो यहाँ पे रैम में लगाऊंगा थोड़े इस तरीके से, जिसकी वजह से थोड़ा क्रिंजीनेस आ पाए। तो क्रिंज लाने के लिए हम रैम यहाँ पे लगाएंगे कुछ इस तरीके से। आपको देखना नहीं है बस भाई, ये सब यूनिवर्सल है, सब यूनिवर्सल है, सब मतलब किसी भी डायरेक्शन में लगाओ ये लग ही जाना है यार, समझो ना मेरी बात को, सब यूनिवर्सल बनाया है इन्होंने। तो यहाँ पे हमने लगा दिया है ये क्रिंज, थोड़ा क्रिंज फॉर्मेट में, जैसा कि आप देख ही सकते हो। वेट,
इतने प्रो हैं यार, देखो यार लगानी भी नहीं आती यार, आती है तो देख सकते हैं हमने इस फॉर्मेट में लगाई है। सो आई होप कि आपको फॉर्मेट थोड़ा समझ आ रहा हो ये कि ये क्या है। देखिए समझ आ रहा है, बीच में समझ रहे हो, ठीक है। तो आपके फ़ायदे के लिए रैम के बीच में यहाँ पे डिवाइडर हमने इसलिए रखा है क्योंकि आपका फ़ायदा है, लॉकडाउन पीरियड है, क्या करें। तो अब बारी आती है यहाँ पे लगाने की अपने ग्राफिक कार्ड को, जो कि लिटरली मतलब कि यार जो चीज़ SD या फिर मतलब कि लिटरली HD में चल रही होगी ना, SD मैंने पता नहीं क्यों बोला, मुझे नहीं पता, बट स्टिल जो चीज़ अगर 720p या फिर 1080p पे चलेगी वो ग्राफिक कार्ड लगे चलेगी 4K पे, एंड 4K कंटेंट अपने पे दबादार है। इफ़ यू नो व्हाट आई मीन, मैं 4K कंटेंट से किस चीज़ की बात कर रहा हूँ। तो अब बात करते हैं यहाँ पे ग्राफिक कार्ड की। आपको ग्राफिक कार्ड ये 3 छेद दिख रहे होंगे, किसी में भी लगा दो, लिटरली हम लगाएंगे यहाँ पे, क्योंकि बस यार ऐसी यार अलग ही डायल है भाई की। तो हमने लगा दिया है यहाँ पे ग्राफिक कार्ड, जैसे कि आप देख ही सकते हो, एंड ये परफेक्टली यहाँ पे काम करेगा, मतलब कि लिटरली यहाँ पे इसकी फुल परफॉर्मेंस आने वाली है। तो इस वजह से आई होप आपको ये जो गाइड है ये पसंद आई होगी। तो अब हम ज़रा कंक्लूजन की तरफ चलते हैं। तो जैसे कि आप देख ही सकते हो हमारा पीसी बहुत ही सुंदर तरीके से बन चुका है। ये मदरबोर्ड बहुत सुंदर कंपनी का है, बट कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे ये पीसी बहुत ही बढ़िया तरीके से बन चुका है। अब यार फोकस होना बंद होना, हाँ, तो ये बढ़िया तरीके से बन चुका है। आई होप ये जो बिल्ड गाइड है इसको समझ के या फिर देख के आपको समझ आ गया होगा कि यार बच्चों का खेल है, बच्चों का, समझ रहे हो ना। तो और क्या यार, बस थैंक यू गाइस देखने के लिए, बाय बाय एंड शुक्रान, अलविदा, मसला, टेक केयर। एंड यार अब तक तो तुम लोग को पता चली गया होगा कि CPU को तुम्हें कैसे सॉकेट में प्लेस करना है, थर्मल पेस्ट एप्लीकेशन तुम्हारी कैसी होनी चाहिए। बिकॉज मैं हमेशा बोलता हूँ, एंड तुम मुझे फॉलो नहीं करते तो देन आई डोंट नो, बट थर्मल पेस्ट में हमेशा बोलता हूँ कि ज़्यादा लगा लोगे चलेगा, ठीक है। हालांकि ज़्यादा लगाओगे एंड वो कंडक्टिव थर्मल पेस्ट हुआ तो देन सॉकेट के साइड में गिर के वो कुछ कैपेसिटर्स एंड रेजिस्टर्स के साथ शॉर्ट कर सकता है और तुम्हारा सिस्टम पूरा फूक सकता है। बट कम लगाने से बेटर है ज़्यादा लगाना, बिकॉज कम लगा लिया तुमने, एंड कम मेरा मतलब अमाउंट से है, ठीक है, ठीक है। अगर तुमने लेस लगाया फिर तुम गलत सोचोगे, क्योंकि पूरी वीडियो में वही था। तो अगर तुमने लेस लगाया है थर्मल पेस्ट तो उससे होगा ये कि हो सकता है तुम्हारी एप्लीकेशन, थर्मल पेस्ट एप्लीकेशन ढंग की ना हो, या फिर तुमने अगर एक डॉट मार दिया, डॉट साइज या पी साइज डॉट अगर तुम यूज़ करते हो वो मेथड, तो उसमें क्या होता है कि कई कई कूलर जो होते हैं वो क्लिप माउंटिंग के साथ आते हैं, मतलब जिसमें 2 साइड पे तुम्हें क्लिप लगानी पड़ती है या फिर 2 साइड से स्क्रू लगाने होते हैं। कई कई में तो 4 साइड से लगाने पड़ते हैं, पर किसी किसी में सिर्फ 2 साइड से लगाने पड़ते हैं। उनमें क्या होता है कि मान लो तुम एक साइड का पहले लगा देते हो तो अब कूलर जो है वो जिस साइड का लगाया है उस साइड को झुक जाएगा, तो तुम्हारा जो पी साइज डॉट है वो एक साइड को ज़्यादा फैलेगा एंड दूसरी साइड को कम। इसीलिए मैं या तो तुम्हें मैनुअल स्प्रेडिंग का हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि मैनुअली पेस्ट को स्प्रेड करो, या फिर एक्स बना लो CPU के ऊपर, एक्स मेथड यूज़ करो। तो ये मेरे मेथड्स हैं। बाकी बची रैम इंस्टॉलेशन की बात, तो ना रैम इंस्टॉलेशन के बारे में मैं पहले बता चुका हूँ। अगर तुमने वो फेमस मेरी बी बॉम्ब वाली वीडियो नहीं देखी तो जाके देखो, उसमें इवन तुम्हें कूलर इंस्टॉलेशन के बारे में पता होगा। कूलर के बारे में भी थोड़ी देर में आते हैं। रैम इंस्टॉलेशन में हमेशा 2nd और 4th स्लॉट में लगाओ ऑलवेज, हमेशा, चाहे तुम्हारा कोई भी मदरबोर्ड हो। इवन ये वाला जो हमारा मदरबोर्ड है औरस का, इसके अंदर तुम लगा सकते हो उल्टे सीधे तरीके से, क्योंकि इसका जो मेमोरी लेआउट है वो डिफरेंट है, और मेमोरी लेआउट्स एंड टोपोलॉजी के बारे में मैं कभी और डिस्कस करूंगा, बट इसके अंदर लगा सकते हो, बट वो सिर्फ डेमोन्स्ट्रेशन पर्पस के लिए था। सो रैम हमेशा 2nd एंड 4th स्लॉट में लगाओ। बात करते हैं कूलर की, तो कूलर यार i9 जैसे CPU पे तुम एक ऐसा एनटेक का सस्ता सा ऐसा एयर कूलर तो लगाओगे नहीं जो कि बी बॉम्ब वालों ने करा था। एंड अभी हाल फिलहाल में देखो, मैं नाम नहीं लूंगा, बट कोई एक स्ट्रीमर है जिन्होंने किसी दूसरे स्ट्रीमर का पीसी बिल्ड करा था, जिसके अंदर भी उन्होंने एक बहुत ही सस्ता सा एंड बेकार सा कूलर लगा लिया था। एंड बेकार से मेरा मतलब है उस i9 के लिए बेकार। कूलर अपने आप में अच्छा होगा किसी और CPU के लिए, बट उस i9 के लिए वो बहुत ही बेकार कूलर था। हालांकि उन्होंने ये चीज़ क्लैरिफाई करी कि ये चीज़ जो है वो टेम्परेरी पर्पस के लिए है, बट टेम्परेरी में या तो बिल्ड ही मत करो या अच्छा बिल्ड करो। टेम्परेरी का मतलब क्या होता है कि कुछ भी लगा दोगे। तो ये मेरे ओपिनियन से। और दूसरी बात, मैं जैसे कि अपने बी बॉम्ब वाली वीडियो में बोल चुका हूँ, प्लीज़ यार जब भी ऐसे गंदे काम करने होते हैं मुझसे कूलर ले लो। पड़े में 4 5 6 7 8 पता नहीं कितने पड़े होंगे, एयर कूलर्स को गिनूंगा तो शायद और ज़्यादा होंगे। मुझसे ले लो, मुझसे मांग लेते, मैं दे देता एक 360 mm का कूलर, कोई भी 8GB देता, उल्टा चमक आ जाती थोड़ी पीसी बिल्ड में। तो देखो, हमारे पीसी बिल्ड कम्युनिटी में बहुत पुरानी कहावत है, एयर कूलर मांगोगे लिक्विड कूलर देंगे, एयर कूलर मांगोगे लिक्विड कूलर देंगे, गलत कूलर लगाओगे तो रोस्ट बना देंगे, गलत कूलर लगाओगे तो यूट्यूब पे रोस्ट बना देंगे। ये बहुत पुरानी कहावत है। नाउ थर्ड चीज़ है ग्राफिक्स कार्ड। तो ग्राफिक्स कार्ड भी यार अगेन प्लीज़ लास्ट स्लॉट में मत लगाओ। तुम अगर एस्थेटिक पर्पस के लिए 2nd स्लॉट में लगाते हो तो 2nd बेस्ट तो मैं बोलूँगा कि तुम 1st स्लॉट में लगाओ।
पहले स्लॉट में ग्राफिक्स कार्ड लगाओ, लेकिन अगर तुम किसी वजह से सेकंड स्लॉट में लगा रहे हो तो सेकंड स्लॉट भी फिर भी ठीक है, क्योंकि वो भी 8x बैंडविड्थ का है, तुम्हें PCI Gen 3 8x तुम्हें मिल जाएगा, और 8x जो है वो इवन तुम्हारे 2080 या 2080 Ti के लिए भी मोर देन इनफ है। हाँ, तुम्हें 1-2% वो दिखेगा 2080 Ti जैसे ग्राफिक्स कार्ड में, बट लेकिन अगर तुम मिड रेंज का ग्राफिक कार्ड यूज करो तो 8x तुम्हारे लिए मोर देन इनफ है। बट 4x सबसे नीचे वाला स्लॉट वो तो मैं बिल्कुल भी ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता, ऊपर से वो चिपसेट के थ्रू होके जाता है मोस्ट मदरबोर्ड्स में, तो फिर लास्ट वाला स्लॉट क्यों यूज़ करना है। हाँ, अगर तुम्हारे पास कोई एक्स सीरीज का CPU या थ्रेडरिपर जैसा नहीं है जिसमें कि बहुत सारी PCI लेन्स आ रही हैं CPU से, देन नॉर्मल CPUs में तो ऐसा होता नहीं है, तो उसमें तो फर्स्ट या सेकंड स्लॉट में ही लगाना चाहिए। तो लास्ट स्लॉट में भी मैं ये लगाना रिकमेंड नहीं करता हूँ। तो उम्मीद है तुमको पता होगा कि इसके अंदर क्या मिस्टेक्स थी और एंड कैसे सही तरीके से PC बिल्ड किया जाता है, ये तुम जो है वो अब सीख गए होंगे। पीयूष भाई ने तुम्हें अच्छी खासी गाइड्स दी होंगी, तो पीयूष भाई के लिए वीडियो को लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद, बाय, टेक केयर गाइस।